एक बूढ़ा आदमी अपने एकमात्र साथी एक वफादार कुत्ते के साथ रहता था। वो कुत्ता हर वक्त उसके साथ रहता, खाना लाता, बाजार जाता, जैसे उसकी परछाई बन चुका था। मगर जब बूढ़े आदमी की नौकरी चली गई तो हालात बहुत खराब हो गए। एक दिन ठंड बहुत तेज थी। बूढ़ा आदमी भूखा और बीमार पड़ गया। उसके पास दवा के भी पैसे नहीं थे। कुत्ता दूर बाजार तक भागता है और अपने मुंह में एक छोटा सा थैला लेकर भीख मांगने लगता है। कुत्ता डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर को खींचकर घर लाता है। डॉक्टर दवा देता है और बूढ़ा आदमी धीरे धीरे ठीक हो जाता है। बूढ़ा आदमी कुत्ते को गले लगाता है और रोते हुए कहता है, तू मेरा बेटा ही है, आज मुझे इंसानियत फिर से दिखी। अगर इस कुत्ते ने आपके दिल को छू लिया हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए।